No, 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 no. थोड़ी ऐसे या वैसे कट जाएगी, आपका क्या होगा जनाब अली, आपका क्या होगा। किसी पे आएगा। हेलो गाइस, हम हैं दिल्ली में और यहाँ से निकलने वाले हैं हम हिमाचल प्रदेश। बीर बिलिंग बहुत ज़्यादा फेमस जगह है पैराग्लाइडिंग के लिए। वहाँ हम दिखाएंगे आपको अपना होटल, ट्रैकिंग और कैंप। कुछ निकल रहे हैं तो अभी के 8:30 बज रहे हैं, तो यहाँ से निकल रहे हैं दिल्ली से। टूर होने वाला है 10 घंटे का, क्योंकि हिमाचल प्रदेश है यहाँ से ऑलमोस्ट 500 किलोमीटर्स। तो दिल्ली से 500 किलोमीटर की दूरी पर 10 घंटे हमें लगने वाले हैं। चलिए तो मिलते हैं आपसे आगे। तो ये है हमारी, हम जहाँ 2 गाड़ियों में ट्रैवल करने वाले हैं। तो एक गाड़ी है ये हमारी और दूसरी है जो मैं आपको दिखाता हूँ, ये सेकंड गाड़ी। तो इस बार फ्रेंड्स ज़्यादा हैं, वी आर 7 हियर, तो इसलिए हमें 2 गाड़ी करनी पड़ी है। तो चलिए हम चलते हैं और आपको years later. सो हेलो गाइस, हम आ चुके हैं अपने होटल पे। तो दिखाता हूँ मैं आपको अपना होटल। तो ये है पार्किंग, यहाँ पे हमारी ये दोनों गाड़ियाँ खड़ी हुई है। और ये अपने रवि भाई। तो ये जो आप होटल देख रहे हो, ये हमने घर से ही ऑनलाइन बुकिंग कर दी थी ताकि स्टे हमें आराम से मिल जाए, क्योंकि जनरली आप वहाँ जाते हो तो आपको स्टे के लिए होटल्स वगैरह फुल मिलते हैं। तो होटल में चेक इन करने के बाद हमने सोचा क्यों ना मैगी बनाई जाए, क्योंकि हमने ऑलमोस्ट 20 पैकेट्स ले लिए थे दिल्ली से ही। ऑलमोस्ट सारी प्रेपरेशन हम करके ही चलते हैं। और ये गैस स्टोव देखिए, हम हमेशा अपने साथ लेकर के जाते हैं। तो यहाँ पे हमें एक फ़ायदा भी हुआ कि हम अपनी मैगी खुद ही बना पा रहे हैं। ये देखिए, इसके बाद हम सर्व करते हैं सभी को। उसके बाद हम होटल का जो भी तो दोस्तों अभी हम खा के अपने होटल से बाहर निकले हैं और अभी हम जा रहे हैं यहाँ के मार्केट प्लेस में। तो मार्केट प्लेस में मैं आपको दिखाता हूँ क्या क्या चीज़ें हैं। यहाँ देखिए कंप्लीट मार्केट है, खाने की कोई भी कमी नहीं है। यहाँ पे आपको चाइनीज़ क्यूजिन मिल जाता है, चाइनीज़ के हर आइटम आपको मिल जाने वाले हैं। इसी के अलावा देखिए यहाँ बार वगैरह भी है, तो बार है, डिस्को वगैरह में भी आप एंजॉय कर सकते हो। हालांकि हमारा पर्पज़ यहाँ थोड़ा सा घूमना है, उसके बाद तो हम अपना होटल में स्टे करने वाले नाइट वहाँ पे जहाँ पार्टी होगी। सो दोस्तों ये हमारी पहली नाइट पार्टी जो कि होटल के थ्रू प्रोवाइड की गई है। यहाँ पे सारे जितने भी होटल के लोग होते हैं वहाँ पे यहाँ बोनफायर लगाया जाता है और यहाँ पे पार्टी की जाती है। तो ऑलमोस्ट सभी होटल्स में ये चीज़ें प्रोवाइड की जाती है। इसके बाद हम जाने वाले हैं मॉर्निंग में पैराग्लाइडिंग के लिए, क्योंकि हमें किसी ने बताया कि अर्ली मॉर्निंग ही पैराग्लाइडिंग स्टार्ट हो जाती है। गुड मॉर्निंग एवरीवन।
तो हमें मॉर्निंग में पता चला कि पैराग्लाइडिंग काफ़ी जल्दी अर्ली मॉर्निंग स्टार्ट हो जाती है। तो अभी हम छत पे ही आए हो होटल की, तो वहाँ देख रहे हैं कि कहीं कोई पैराग्लाइडर मिल जाए। सो गाइस, अब देखिए पैराग्लाइडिंग, कैंपिंग और ट्रैकिंग के लिए हम ऊपर जा रहे हैं, जो कि ये हमारा रास्ता। से जा रहे हैं। हमने अपनी कार्स को यहाँ पार्क कर दिए और ऊपर जा रहे हैं हम पैराग्लाइडिंग स्पॉट पर। तो वहाँ पे देखेंगे पैराग्लाइडर्स को और फिर देखेंगे हमें भी करनी है तो क्या चार्जेस है, क्या सब चीज़ें बताया जाएगा। ठीक है, तो चलिए चलते हैं पैराग्लाइडिंग स्पॉट पर। तो सो गाइस, ये लीजिए हम पहुँच गए हैं एशियाज़ फर्स्ट एंड वर्ल्ड सेकंड हाईएस्ट पैराग्लाइडिंग स्पॉट इन हिमाचल प्रदेश। तो यहाँ काफ़ी ज़्यादा मज़े आ रहे हैं। देखिए हर जगह आपको ग्लाइडर्स नज़र आने वाले हैं। कुछ लोग ट्रेनिंग ले रहे हैं कि भाई कैसे ग्लाइडिंग करनी है। सो दोस्तों, अब मेरी बारी है और देखिए मुझे तैयार किया जा रहा है पैराग्लाइडिंग करने के लिए। इंस्ट्रक्शंस दिए जा रहे हैं। ऑल्दो आई वॉज नॉट रेडी टू डू इट व्हेन आई सॉ सम गर्ल्स डूइंग पैराग्लाइडिंग, तो मैंने सोचा कि भाई जब लड़कियां कर सकती तो हम क्यों नहीं कर सकते। इवन तो डर तो लग ही रहा था। 2 फ्रेंड्स पहले ही कर चुके हैं, तो अब मैं अकेला जा रहा हूँ, तो ये भी मेरे लिए एक चैलेंजिंग टास्क है। यहीं पे हमने इनके लिए इनसे पैसों की बातें कर ली थी। 3000 पर पर्सन फॉर 25 मिनट्स इन द स्काई। दैट इज गोइंग टू बी द रॉकिंग। मैं गिर जाऊंगा पीछे। हमारे दोस्त जाते हुए एक जंग लड़ने जा रहा है। जाने दो, हम इसके साथ हम करके आ चुके ऑलरेडी। अब इसकी बारी। वन मोर। नहीं, झूठ बोल रहा है। कैसा लग रहा है? बहुत बढ़िया भाई। सो गाइज, इनिशियल स्टेज में तो देखिए सभी को डर लगता है, जैसे कि मुझे भी लगा था। लेकिन उसके 1 से 2 मिनट बाद आई कैन नॉट एक्सप्लेन यू इन वर्ड्स कि क्या नज़ारे थे वहाँ के। द ब्यूटी ऑफ हिमाचल प्रदेश वॉज मेस्मराइजिंग। और देखिए यहाँ से जो एक लुक आ रहा है ना, वो तो आप केवल फील ही कर सकते हैं, किसी को बता ही नहीं सकते हैं। सो वंस इन अ लाइफ यू मस्ट विजिट हिमाचल प्रदेश फॉर पैराग्लाइडिंग। सो अगर पैराग्लाइडिंग करते समय आपको डर लग रहा है तो ये 10 से 15 मिनट बाद ही आपको नीचे ले आएंगे। लेकिन मैंने तो कह दिया था कि नहीं, हमें 30 मिनट्स चाहिए, तो इन्होंने 25 to 30 मिनट्स हमें दिए। काफ़ी ज़्यादा मज़े आने वाले ऊपर जा कर के। वो स्टार्टिंग में तो सभी को डर लगता ही है, जैसे कि मैंने बताया। देखिए मेरे फ्रेंड्स भी कितने ही मज़े ले रहे हैं यहाँ पे। और क्या ही डरना, बस एक डरावनी बात ये है कि आपसे स्टार्टिंग में एक बॉन्ड भरवाते हैं 5 लाख रुपए का, उसमें साइन करना होता है और नॉमिनी ऐड अप करना होता है। तो बस वहाँ पे हमें थोड़ा लगता है कि इंश्योरेंस, तो कोई डरने वाली बात नहीं है। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल सीन्स यू कैन सी ओवर हियर। और ये एक लाइफ टाइम मोमेंट होता है, तो डोंट वेस्ट योर लाइफ लाइक दिस। सो प्लीज़ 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 ज़रूर एक बार जाइए यहाँ पे मेरे कहने पर। सो ये जो पैराग्लाइडिंग स्पॉट है और ये जो हम पैराग्लाइडिंग कर रहे हैं, ये 8000 फीट की ऊंचाई पर है। कैन यू इमेजिन दैट? और ये मिली हमारे खतरों के खिलाड़ी से, राजीव भाई। ये जब भी हम कोई कहीं जाते हैं तो चाहे पैराग्लाइडिंग करनी हो, स्कीइंग करनी हो, सर्फिंग करनी हो, हम इन्हीं को आगे करते हैं कि सबसे पहले यही जाते हैं, उसके बाद हमारा हौसला बुलंद हो जाता है। सो गाइस, आई थिंक ये बीर बिलिंग में वन ऑफ द फाइनेस्ट प्लेस है और जहाँ पे अभी हम हैं। और ये हमारे सारे गाइस, देखिए वो This is called landing zone of paragliding. सो पैराग्लाइडिंग करने के बाद हम नीचे आए और उसके बाद हमने थोड़ा कुछ हल्का फुल्का स्नैक्स खाया। यहाँ पे मार्केट प्लेस में घूम रहे हैं। देखिए यहाँ छोटे मोटे ढाबे भी आपको मिल जाते हैं ईजीली, कोई बहुत ज़्यादा यहाँ कॉस्टली नहीं है सब चीज़ें। और इसके बाद हम जाने वाले हैं
वाटरफॉल नियर बाय दिस लोकेशन। यहीं पे ही है, कोई 2 से 3 किलोमीटर का 5 किलोमीटर लमसम ट्रैक है। तो ट्रैक तो ये है बंगुरो वैली। कोई नहीं, हम 8 बंदे पकड़ लेंगे एक दूसरे को, कोई नहीं यार। तो देखिए ये ट्रैकिंग का ही पार्ट है। तो हमें जाना है वाटरफॉल पे। वहाँ पे हम 4 से 5 घंटे नहाने वाले। बहुत ही चिल्ड वाटर है वहाँ का, हमने पता किया। तो उसके बाद हम अपने कैंप्स में जाने वाले हैं। कैंप्स में काफ़ी ज़्यादा मजे आने वाले हैं। रास्ता और भी टफ होता जा रहा है। देखो, हाँ इधर देखो, से हाय। कमान बहुत बढ़िया जगह है और ये मज़ा आ रहा है चलने में। यार मज़ा आ गया। जैसे कि ये खड़ी चढ़ाई है थोड़ी सी, हमें वहाँ जाना है। देखिए वो रहा अपना वाटरफॉल है। फिर उसके बाद हम वहाँ से चलते हुए और आगे ऊपर ट्रैक करने वाले हैं। चलो चलो आराम से आराम से। अब बहुत ज़्यादा ढलान है, एकदम खड़ी ढलान है, तो देख करके आना। और वो रही हमारी झरना जहाँ पे हम नहाने वाले हैं। ये रहा, लोग नहा रहे हैं यहाँ पे। चलो चलते जाओ। तो फाइनली वी हैव रीच्ड हियर। सो गाइस देखिए यहाँ कितनी ही भीड़ है। हमें लगा था कि इतनी भीड़ नहीं होगी, लेकिन बहुत ही ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे। सभी लोग घूमने आए हुए हैं, नहाने आए हुए हैं वाटरफॉल में। मेरे हमारे एक भाई जा रहे हैं जो कुछ रॉकिंग करने वाले हैं। हाँ। No, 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 no. आइए पूरी आइए, पूरी वीडियो आइए, टेंशन मत ले। तेरे गिरते ही हॉरिजॉन्टल। A few inches later. ओ भाई साहब, पानी इतना ठंडा था कि मैं आपको क्या ही बताऊं। हम ज़्यादा नहा नहीं पाए हैं वहाँ। 2 से 3 घंटे ही हमने नहाए केवल, उसके बाद निकल लिए, क्योंकि पानी इतना ठंडा था कि आप नहा ही नहीं पाओगे। फिर हमें रास्ते में एक छोटा सा रेस्टोरेंट मिला है, तो यहाँ पे हमने कुछ अपने लिए ऑर्डर किया। देखिए काफ़ी ओल्ड टिपिकल टाइप बना हुआ है, लेकिन काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये अभी रिसेंटली न्यूली ओपन है, तो यहाँ पे हमें काफ़ी अच्छा सा डिस्काउंट भी मिला। हर चीज़ है अवेलेबल न्यू। अभी हम आए हैं अपना ट्रैकिंग करके। वहाँ पे एक वाटरफॉल था, वहाँ पे भी है बनगुरु वाटरफॉल। बनगुरु वाटरफॉल था। अब इसके बाद हम आपको ले चल रहे हैं हमारे कैंप में, जो कि यहाँ पूरा नाइट स्टे होने वाला है अपना यहाँ अच्छे से, और यहाँ डिनर भी है।
कंप्लीट मील होने वाला है। तो चलिए आपको टूर करवाता हूँ मैं अपने कैंप का। ये जो इसका नाम है मंकी मड कैफ़े एंड कैंप्स। यहाँ काफ़ी सारे टीनेजर्स हैं और अपनी तरह ही ग्रुप्स हैं। तो हमने यहाँ पे अपने 2 कैंप्स बुक किए जिसके अंदर हम 7 फ्रेंड्स हैं। बाकी यहाँ बोन फायर का भी अरेंजमेंट है। अभी बोन फायर स्टार्ट होने वाला है 7 बजे के अप्रॉक्स। और ये मिलिए हम हमारे विवेक भाई से, ये कुछ बताएंगे कैंप के बारे में। गाइस, ये हमने कैंपिंग बुक करी है कम्प्लीटली आउट ऑफ सिटी, एकदम नेचर के क्लोज है हम इस टाइम। और यहाँ पे कुछ हाई फाई कोई फैसिलिटीज़ नहीं है, आई मीन लाइक सिटी एंड ऑल एंड होटल्स। एकदम कम्प्लीटली कैंपिंग है, पूरा बॉनफायर है और छोटी मोटी एक्टिविटीज़ है यहाँ पे लाइक आर्चरीज एंड ट्रैकिंग, स्मॉल ट्रैकिंग। एंड आइए हम अपना कैंप दिखाते हैं आपको। ऐसे डिफरेंट टाइप के कैंप लगे हुए हैं यहाँ पे। सो गाइज़, ये है अपना सोलो कैंप्स। तो अगर आप सिंगल आते हैं तो आप सोलो कैंप में भी स्टे कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप अगर ग्रुप के साथ हैं तो ग्रुप के साथ तो और भी बहुत अच्छे कैंप्स आपको मिल जाने वाले हैं यहाँ पे। बाकी यहाँ पे कपल्स के लिए एकदम अलग से सेपरेटली कैंप्स लगाए गए हैं, तो वहाँ पे भी आप स्टे कर सकते हो। एंड दे आर आस्किंग सम ऑर्डर्स। सो गाइज़, ये है इनका मेन हॉल। यहाँ पे लंच किया जाता है, डिनर वगैरह जो भी है XYZ सभी का कॉमन है। जितने भी कैंप में लोग रहते हैं या स्टे करने आए हैं तो यहाँ पे आइए, आपको प्रॉपर फूड अवेलेबल करवाया जाएगा। और ये है यहाँ के मेन जो इंचार्ज हैं, ये सब चीज़ें आपको प्रोवाइड करवाते हैं। सेल्फ सर्विस है यहाँ पे सब चीज़ें। तो चलिए अब हम आपको अपना कैंप दिखाते हैं जहाँ पे हम स्टे कर रहे हैं अभी। और ये हमें मिले हुए हैं 2 कैंप्स। एक कैंप है ये अपना कदम करेंगे दारू पारे, करेंगे दारू पारे, करेंगे दारू पारे, करेंगे दारू पारे। एक बैग और बनाना यार। जो मैं करना था कर गई, ना भी कित जाके मर गई। जो मैं करना था कर गई, ना भी कित जाके मर गई। अच्छी खासी गटड़ी चंगी घड़ी बावड़ी हो गई, बघड़ी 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 बावड़ी हो गई। सो गाइस, सुबह के 6 बज रहे हैं और हम अपने कैंपिंग से नीचे उतर के आए हैं ट्रैकिंग करने, क्योंकि और हमारे सारे फ्रेंड्स जो हैं वो सो रहे हैं। मैं और विवेक भाई ट्रैकिंग के लिए जा रहे हैं, क्योंकि अब क्या ही करें, तो इसलिए हमने सोचा ट्रैकिंग इज़ वन ऑफ द बेस्ट एक्टिविटीज़ वी हैव। तो हम ट्रैक के लिए निकल गए हैं। तो इधर उधर कोई भी नहीं है, दूर दूर तक केवल हम 2 हैं। तो कहीं ना कहीं हमें डर भी लग रहा था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है यहाँ पे कि कुछ रिस्की हो। तो आप भी कभी भी कहीं जाते हैं तो कहीं ना कहीं चीज़ों को एक्सप्लोर कीजिए। और एक व्यू पॉइंट है, सब बता रहे हैं यहाँ के लोकल पीपल। तो देखते हैं, वहाँ पे देख के बोल रहे हैं पैराग्लाइडिंग का बहुत ही बढ़िया व्यू पॉइंट है ऊपर। तो अभी हम ट्रैकिंग करके जा रहे हैं ऑफ रोड। हालांकि हमने पैराग्लाइडिंग कर ली है, लेकिन तब भी एक
कम्प्लीटली ऑफ रोड रास्ता ये, बहुत ही स्लिपरी। चलिए देखते हैं ऊपर क्या एडवेंचरस लगता है ऊपर जाके। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है यहाँ पे नज़ारा। और भी ऊपर जाना हमने। तो ट्रैकिंग करते करते हमने एक गांव भी विज़िट किया। देखिए काफ़ी ज़्यादा हरा भरा गांव है ये। यहाँ के कुछ लोगों से भी बात की। ऑल्दो ये सिटी से एकदम कटे हुए हैं, यहाँ पे ज़्यादा एमिनिटीज़ नहीं है। कैंप से हम काफ़ी ज़्यादा दूर आ चुके हैं। आई थिंक हमें वापस जाना चाहिए अपने कैंप की तरफ, क्योंकि इसके बाद तो कोई भी गांव यहाँ पे नहीं है। सो गाइस अब हमने चेकआउट कर दिया है यहाँ से। चेकआउट किया है गाइस। एक बार ज़रूर आना यहाँ आप लोग। नहीं आना, इनको नहीं लेके आना कभी भी। इन्होंने हर जगह देखी है और बार बार बोलते मैंने देखी हुई है ये। हर चीज का मजा लिया हुआ इसने। सो फाइनली हम यहाँ के फेमस टेंपल बैजनाथ मंदिर में भी हमने विज़िट किया। हालांकि इससे पहले हम एक मंदिर में और जा कर के आ चुके हैं, उसका नाम है ज्वाला मंदिर। काफ़ी ज़्यादा फेमस था, ये भी बहुत ज़्यादा फेमस है, प्रचलित है अपने आप में ही। तो वहाँ पे शूटिंग अलाउड नहीं थी, तो हमने यहाँ पे अच्छे से शूट किया। तो इस मंदिर के बैक साइड में एक मार्केट भी है, जहाँ से हमने शॉपिंग की सभी ने। अब तक तो मुझे नींद नहीं आई, पर मुझे उम्मीद है कि मैं फिल्म नहीं देख पाऊंगा ठीक से। क्यों? उसमें नींद आ जाएगी। तो हम दिल्ली जाते हुए हिमाचल प्रदेश में एक जगह है ऊना, तो वहाँ पर रुके। हमने सोचा फिर एक मूवी देख ली जाए। तो रात का 1 बजे का शो था। राजहंस सिनेमा हॉल है यहाँ पे, काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो हमने वहाँ पे प्लान बनाया KGF 2 मूवी देखने का। तो हम चले गए फिर रात को मॉल। हमने तो इस मॉल के अंदर KGF 2 की जो टिकट है वो मात्र 180 रुपये की है। तो ये भी काफ़ी अफोर्डेबल था हमारे लिए। और यहाँ से हमने कुछ अपने लिए स्नैक्स भी ऑर्डर किया। और अब हम जा रहे हैं हॉल के अंदर। A lot of plots in his brain. Taking his age as consideration, हाँ, to be very honest, he's got very little time. Let's hope for the best. सो गाइज़ अब हम निकल चुके हैं दिल्ली के लिए। पर पर्सन जो खर्चा आया है वो है 10,000 रुपीज़। अगर जिसने भी पैराग्लाइडिंग की है, जिसने पैराग्लाइडिंग नहीं की है उसका है 6,000 रुपीज़ पर पर्सन। तो यही जनरली हमारा 5 से 6 के लमशम खर्चा रहता है पर पर्सन। कुछ नहीं करेगा, हम साथ साथ हैं। जब नजर आए मन्नत मर लिया ये ढाबा है अपना दिल तो आवारा, न जाने किस पे आएगा। है अपना दिल तो आवारा, न जाने किस पे आएगा। हसीनों ने बुलाया, गले से भी लगाया, बहुत समझाया, यही ना समझा।
बहुत समझाया यही ना समझा, बहुत भूला है बेचारा, ना जाने किस पे आएगा। है अपना दिल तो आवारा, ना जाने किस पे आएगा। अजब है दीवाना, ना दर ना ठिकाना, जमी से बेगाना, फलक से जुदा। अजब है दीवाना, ना दर ना ठिकाना, जमी से बेगाना, फलक से जुदा। ये एक टूटा हुआ तारा, ना जाने किस पे आएगा। है अपना दिल तो आवारा, ना जाने किस पे आएगा।